5 इंटरेस्टिंग फैक्ट्स अबाउट एरोप्लेन। फैक्ट नंबर 1, एक एरोप्लेन में हर सेकंड में 5 लीटर फ्यूल की खपत होती है। फैक्ट नंबर 2, फास्टेस्ट प्लेन इस संसार का SR-71 ब्लैकबर्ड है। फैक्ट नंबर 3, एरोप्लेन का सबसे पीछे वाली सीट को सबसे सुरक्षित सीट माना जाता है। फैक्ट नंबर 4, एरोप्लेन में लेजर पॉइंटर लेकर जाना एक सीरियस क्राइम माना जाता है। फैक्ट नंबर 5, एयरप्लेन का बाथरूम बाहर की तरफ खुलता है।